Hello friends, how are you? This is my first product for unboxing. Bose साउंड स्पोर्ट्स फ्री वायरलेस। चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। मैंने लिया है 18,990 रुपीज़ का, कोई डिस्काउंट नहीं है और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, सुनने में आया है। देखते कैसा है अंदर से, क्या है। बहुत अच्छा बॉक्स है, वाह अमेजिंग। देखते हैं अंदर क्या क्या है। और काफ़ी अच्छा है प्रोडक्ट है। काफ़ी टाइम से सोच रहा था लेने के लिए कुछ अच्छी चीज़। वाह अमेजिंग। बॉस काफ़ी अच्छे, लोग पता रहेगा ये तो ऑटोमेटिक चार्जिंग वगैरह सब होता है इसमें। ओके, साथ में मेनू दिए हैं पढ़ने के लिए। यह है डेटा केबल चार्ज के लिए, और ये एक्स्ट्रा पोर्ट्स दो काफ़ी दिए हैं, जिसे मैं यूज़ करूँगा अपने iPhone 7 128 में। ठीक है, देखते हैं कैसा है। प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपको उन लोग को अच्छा लगा रहेगा ये प्रोडक्ट तो। सी यू, गुड बाय फ्रेंड्स। फर्स्ट वीडियो है, पता नहीं कैसा है, टाइम पास के लिए बनाया है। थैंक यू।